ગુજરાત નેવલ એનસીસી દ્વારા নৌকাયનનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે પોરબંદર થી દિવ સુધીની દરિયાઈ સફરનું આયોજન એનસીસી ના કેડેટ માટે કરવામાં આવ્યું છે જેનું પોરબંદરની જેટી ખાતે પ્રસ્થાન થયું હતું ત્યારે নৌকাયન ના જોખમ અને જુસા સાથે એનસીસી ના કેડેટ દરિયો ખેડવાનું શરૂ કર્યું પોરબંદર સહિત સમગ્ર ગુજરાતમાં નેવલ એનસીસી યુનિટ કાર્યરત છે જેમાં કોલેજ અને યુવક યુવતીઓ જોડાય છે તેમને ડિફેન્સની બેઝિક તાલીમ અને માહિતી આપવામાં આવે છે નેવાલ એનસીસી દ્વારા સૌપ્રથમ વખત સૌરાષ્ટ્ર નૌકાયનનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે પોરબંદર થી દીવ સુધીના આ નૌકાયનમાં ગુજરાત ભરમાંથી પસંદગી કરાયેલા 75 જેટલા એનસીસી યુનિટના યુવક યુવતીઓ જોડાયા હતા પોરબંદરના ઓલવેધર પોર્ટ ખાતે નેવી જેટી ખાતે નેવીના એડમિરલ અનિલ જગ્ગીએ આ નૌકાયનનું પ્રસ્થાન કરાવ્યું હતું એનસીસી જામનગરના ગ્રુપ કમાન્ડર એચ કે સિંગે જણાવ્યું હતું કે

દરિયામાં થઈ રહેલો છે જે પહેલા પહેલાં ટપ્પર ડેમમાં કરતા હતા સેવન નેવલ આને કન્ડક્ટ કરાવે છે અને અમે અહીંયાથી ટ્વેન્ટી સેવન ફૂટ બીકે કે વેલર બોટ છે અને જેમિની અને અધિવેક્ત સેલિંગ બોટ છે તે લઈને અમે ગુજરાત પોરબંદરથી દીવ જવાના છીએ અપ્રોક્સિમેટલી બસો આઠ કિલોમીટર જેવું છે અને રસ્તામાં અમે માંગરોળ નવી બંદર વેરાવળ અને મૂળ દ્વારકા અને તે છતાંય ઘણા પોર્ટે જવાના છીએ

21st चालू थे से, की okay. मैं में पहली बार नेवी एन सीसी कंडक्ट करवा रहा है जो ट्वेंटी फर्स्ट फेब्रुआरी से फर्स्ट मार्च तक होने वाला है यहाँ पे हम लोग दरियाई किनारो से वेरावल मांगरो नवी बंदर ऐसे कई सारे पोर्ट लेने वाले हैं जिससे हम एक्सपीडेशन डीके वेलर जो हमारी बोट है उसके थ्रू हम सब सारे कैडेट जा रहे हैं एज एन ए एन कैडेट ये मेरे लिए हम सब के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि हम हमको इस कैम्प का मौका मिला है करने को जो पहली बार एन नेवी गुजरात वाले कंडक्ट करवा रहे हैं ये सेवन एन यानी वेरावल वाले एन कर, कर, कंडक्ट करवा रहे हैं इस इस कैंप से हम सब एनसीसी कैडेट को बहुत सारा होश और बहुत सारे नई नई चीज़ें सीखने को मिलेगी कि एज अ एनसीसी एज अ नेवी एनसीसी कैडेट हम काफ़ी कुछ नेवी को एक्सप्लोर कर सकते हैं दरियाई किनारों से छोड़कर कर थैंक यूकल ये आपकी तैयारी इतने दिनों से चल रही थी हम सब काफ़ी टाइम से ये सब तैयारी कर रहे थे कैंप के लिए एक महीने से सब अपने अपने एमय नेवल यूनिट से सब बहुत ज्यादा होश और प्रिपेयर होके आए हैं जिसकी वजह से हम लोग बहुत सारे होश में और एकदम पूरी तैयारी से आए हैं नाम यार। मैं खुशहाली परमार वन गुजरात नेवल यूनिट अहमदाबाद से आ, मैं कर्नल एच के सिंह मैं ग्रुप कमांडर एन सी सी ग्रुप का ग्रुप कमांडर हूँ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो सीलिंग है वो हर साल में एक बार होता है और ये पहली बार है कि हम लोग ये सेलिंग एक्सप्रेशन समुद्र में कर रहे हैं और इससे बच्चों को बहुत ज़्यादा एडवेंचर स्पिरिट देने की हमारी इच्छा है इससे पहले जब सेलिंग हुई थी वो लेक या डैम में हुआ करती थी लेकिन अभी जो चैलेंजेस मिलेंगे इनको जब समुद्र में करेंगे ओपन समुद्र में तब इनको और आइडिया मिलेगा कि किस प्रकार से सेलिंग की डिफ़िकल्टी बढ़ती है एक उनमें एडवेंचर स्पिरिट आएगी और उनका मनोबल बढ़ेगा उनका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और उसके साथ साथ उनके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज आएगी ये सेलिंग एक्सपेडिशन जो है वो आज यहाँ से फ्लैग ऑफ होगा पोरबंदर जेटी से और अगले दस दिन में तकरीबन दो किलोमीटर का दूरी कवर करते हुए दीव में जाकर ये एक्सपेडिशन ख़त्म होगा आ, हमारे जो गुजरात डायरेक्ट्रेट के एडिशनल डायरेक्टर जनरल साहब हैं मेजर जनरल रमेश शानमुगम उन्होंने इस पूरी एक्सपेडिशन को अपने एक्सपीरियंस और गाइडलाइंस के तहत हम सबको गाइड करते हुए उन्हीं के कारण ये एक्सपेडिशन यहाँ पर आज हो पा रहा है तो यहाँ पर आए हुए तमाम मीडिया और तमाम लोगों का मैं तो बहुत शुक्रगुजार हूँ बच्चों को बहुत मोटिवेशन मिली है और हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में ये हमारा स्वराष्ट्र नौकायान जो अभियान है और एक्सपेडिशन है ये एक अच्छी तरीके से संपूर्ण हो सके थैंक यूज देखिए ये जो ट्वेंटी सेवन ड्रॉप कील वेलर इस नाम से ये बोट जाना जाता है और इसकी ये एक बहुत ही सेफ बोट मानी जाती है अगर आप साइज पर मत जाइए इसकी साइज पर जो बड़े बड़े शिप्स होते हैं बड़े बड़ी बोट्स होती हैं उनके मुकाबले ये वेलर का डिज़ाइन इस तरीके से बनाया गया है कि ये मैक्सिमम सी समुद्र में और वेव्स को आराम से जटक कर लेता है और इसमें खतरे के चांसेस बहुत कम होते हैं लेकिन फिर भी क्योंकि हम इस एक्सपीडिशन में बच्चे यहाँ पर पहली बार जा रहे हैं तो हमने पूरा यकीन किया है कि इसमें सेफ्टी प्रिकॉशंस पूरे આ નૌકાયાન અમારા માટે રોમાંચક બની રહેશે આ સફર માટે અગાઉથી તાલીમ આપવામાં આવી હતી અને એક કીટ પણ આપવામાં આવી છે આ નૌકાયાન આગામી તારીખ પહેલી માર્ચ રોજ દીવ ખાતે પહોંચશે ગુજરાતમાં સૌપ્રથમ વખત આ નૌકાયન આયોજન કરવામાં આવ્યું છે નિપુલ પોપટ ગુજરાત ન્યૂઝ પોરબંદર